हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नॉलेज हब। लौंग के फायदे। लौंग का उपयोग विभिन्न रोगों के इलाज में। दमा होने पर 5 लौंग कूटकर 1 कप पानी में उबालकर हल्का सा गर्म रहने पर 2 चम्मच शहद मिलाकर इसके 3 भाग बनाकर नित्य 3 बार पिएं। इससे दमा का कफ सरलता से बाहर आ जाएगा और खांसी में आराम होगा। उल्टी होने पर 4 लौंग कूटकर 1 कप पानी में डालकर उबालें। आधा पानी रहने पर इसे छानकर स्वाद के अनुसार मीठा मिलाकर इसे पीकर करवट लेकर सो जाएं। दिन भर में ऐसी 4 मात्राएं लें। इससे उल्टियाँ होना बंद हो जाएगी। दांतों के रोग होने पर, दांत में कीड़ा लगने पर लौंग को रखना या लौंग का तेल लगाना चाहिए। लौंग के तेल की फुरेरी लगाने से दांत रोग मिट जाता है। पान खाने से जीभ कट गई हो तो 1 लौंग मुंह में रखने से जीभ ठीक हो जाती है। खांसी होने पर लौंग और अनार के छिलके समान मात्रा में पीसकर इनका चौथाई चम्मच आधा चम्मच शहद में मिलाकर नित्य 3 बार सेवन करने से खांसी ठीक हो जाती है। सिर दर्द होने पर लौंग को पीसकर लेप करने से सिर दर्द तुरंत बंद हो जाता है। इसका तेल भी लगाया जा सकता है। 5 लौंग पीसकर 1 कप पानी में मिलाकर गर्म करें। आधा पानी रहने पर इसे छानकर चीनी मिलाकर पिएं। शाम को और सोते समय लेते रहने से सिर दर्द ठीक हो जाता है। ओके फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।